इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा अधीनस्थ बोर्ड यानी कि RSMSSB बोर्ड द्वारा सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का भी परिणाम जारी हो चुका है। कट ऑफ और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अलग से जानकारी दी जाएगी और ये जब भी जानकारी दी जाएगी आपको इस YouTube चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा, इसलिए चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन ऑन रखिए ताकि सूचना सहायक भर्ती परीक्षा से जुड़ी छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी अपडेट आए तो सबसे पहले आपको इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिले। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम विभाग द्वारा किया जाएगा। विभाग ये ऑनलाइन करवाएगा या ऑफलाइन करवाएगा, कब से शुरू करेगा, ये जब भी अपडेट आएगी आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी। जैसे कि सूचना सहायक का एग्जाम हुआ उसके बाद से आज तक जितनी भी सूचना सहायक भर्ती परीक्षा से जुड़ी, चाहे वो छोटी से छोटी अपडेट हो या बड़ी से बड़ी अपडेट हो, आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिलती रही है, आगे भी मिलेगी। इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन भी ऑन रखिए ताकि आपको जब भी सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास पहुंचे। रिजल्ट की PDF आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे देखने को मिलेगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का वरीयतानुसार परिणाम यानी कि मेरिट बनी गई है। इसमें कैसे आपको चेक करना उसके बारे में जानकारी दूंगा और कितने स्टूडेंट का टाइपिंग टेस्ट में कितनों को रिजेक्ट किया उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। और आपके जो DV है वो विभाग द्वारा अलग से जो भी जानकारी आएगी वो तो आपको मिलती रहेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि बोर्ड द्वारा राजस्थान कंप्यूटर राज्य और अधीनस्थ सेवा नियम 1992 और राजस्थान अनुसूचित क्षेत्र अधीनस्थ मंत्रालय और चतुर्श्रेणी सेवा नियम 2014 के अंतर्गत सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 के टोटल 3415 पद, 3415 में से नॉन TSP के 3062 पद और TSP के 353 पद। इन पदों पर भर्ती हेतु संबंधित विभाग से अर्थना प्राप्त होने पर विज्ञापन संख्या 1/2023 दिनांक 16 जनवरी 2023 जारी कर निर्धारित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। यानी कि जैसा कि आप सबको मालूम है सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन आपके 16 जनवरी 2023 से लिए गए थे। उस समय आपके इतने पद नहीं थे, उसके बाद पदों में वृद्धि की गई और जो अब टोटल पद है वो 3415 है, जिसमें से नॉन TSP के 3062 है और TSP के कितने हैं 353। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है इसी क्रम में उपयुक्त पदों के लगभग 3 गुना अभ्यर्थियों को इस परीक्षा के भाग द्वितीय हेतु दिनांक 1 जुलाई 2024 को सूचीबद्ध किया गया था। जैसे कि आपको मालूम है जो 21 जनवरी को आपके पेपर हुआ था सूचना सहायक भर्ती परीक्षा, उसका रिजल्ट आपके आया था 1 जुलाई को, जिसमें आपके रिक्त पदों के 3 गुना कैंडिडेट को, यानी कि रिक्त पद आपके कितने हैं 3415, इसके 3 गुना में थोड़े भी ज़्यादा स्टूडेंट लिए गए थे। यानी कि मैं आपको टोटल संख्या बताऊं तो 10,668 के करीब स्टूडेंट थे जिनको टाइपिंग टेस्ट के लिए शामिल किया गया था। अब आगे इन्होंने लिखा है 10,668 को तो शामिल किया गया था, लेकिन टाइपिंग टेस्ट देने जो पहुंचे हैं वो 88% अटेंडेंस रही है। जैसा कि आप सबको मालूम है तो 88% के अकॉर्डिंग लगभग 9,387 स्टूडेंट ने टाइपिंग टेस्ट दी है। तो रिजल्ट अब इन्हीं में से आया है और कितनों को रिजेक्ट किया है उसके बारे में भी आगे जानकारी दूंगा। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और क्या आपका भी इस लिस्ट में नाम है तो अगर है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। आगे लिखा हुआ है इन सूचीबद्ध अभ्यर्थियों की अर्हता टंकन गति परीक्षण परीक्षा का आयोजन दिनांक 27, 28 और 29 अगस्त को किया गया था। टाइपिंग टेस्ट जैसे कि आप सभी को मालूम है 27, 28 और 29 अगस्त को किया गया। इसी क्रम में अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन फॉर्म में दर्ज सूचनाओं मुख्य परीक्षा के प्राप्तांकों के आधार पर टंकन गति परीक्षण में सफल अभ्यर्थियों की श्रेणीवार वरीयता सूची तैयार की गई है। उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का वरीयता क्रम, रोल नंबर और श्रेणी निम्नानुसार हैं। यानी कि नीचे जो आपको शो हो रहे हैं यहाँ पर क्या क्या है उसके बारे में जानकारी दूंगा। सबसे पहले मैं बात करता हूँ नॉन TSP में। तो नॉन TSP में आप देख सकते हैं, जैसे कि मैं कोई भी एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, जैसे कि मैंने 29 नंबर का ले लिया तो जो लिखा हुआ यहाँ 12, 29, 86 ये तो है आपके स्टूडेंट के रोल नंबर। कोष्टक में लिखे हुए वो कैटेगरी है जनरल। अब जनरल में मेल है या फीमेल, M है तो मेल, F है तो फीमेल, ये लिखा होता है। और इसके आगे जो नंबर लिखे होते हैं कोष्टक में वो है आपकी मेरिट की रैंक। तो आपको इस तरह से पता होना चाहिए जो कि मेरिट में है रैंक में क्या क्या शो हो रहे हैं। अब मैं बात करूंगा, बहुत स्टूडेंट को ये डाउट भी ज़रूर आया होगा कि जब स्टूडेंट ही 9,387 थे फिर इस लिस्ट में स्टूडेंटों की संख्या है वो ज़्यादा कैसे हो रही है। जैसे कि आप देख सकते हैं
नॉन टीएसपी की बात करें सबसे पहले, तो नॉन टीएसपी में आपके जो टोटल स्टूडेंट की संख्या है आपको मैं अभी बताता हूँ। नॉन टीएसपी में आपके 7054 है। कितनी है? 7054 स्टूडेंट की संख्या है नॉन टीएसपी में। और टीएसपी में जब आप देखोगे ये संख्या, तो टीएसपी में ये संख्या है आपके 607। 7054 नॉन टीएसपी में है और 607 संख्या किस में है? टीएसपी में है। यानी कि लगभग देखा जाए तो आपके 7661 स्टूडेंट की संख्या है। पेपर दिया था 9387 और उनमें से 2365 स्टूडेंट का जो रिजल्ट है वो अयोग्य किया गया, यानी कि वो सक्सेस नहीं हुए, यानी कि डिसक्वालीफाई हुए। आप देख सकते हैं यहाँ स्पष्ट रूप से लिखा हुआ भाग द्वितीय अर्ता टंकन गति परीक्षण में 2365 स्टूडेंट को अयोग्य घोषित किया जाता है। आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, यानी कि जब 2365 और घटेंगे तो लगभग 7022 स्टूडेंट की लिस्ट आनी थी, यानी करीबन 7000 स्टूडेंट की लिस्ट आनी थी। लेकिन इस लिस्ट में आपके 7500 के करीब स्टूडेंट हैं। ये स्टूडेंट में डाउट आया होगा, तो उन सब का डाउट क्लियर कर देता हूँ। कुछ स्टूडेंट के रोल नंबर होंगे वो नॉन टीएसपी और टीएसपी दोनों जगह पर होंगे, इस वजह से ये संख्या ज़्यादा है। जैसे कि आप देख सकते हैं टीएसपी में भी आप देख लीजिए ओबीसी कैटेगरी के रोल नंबर शो हो रहे हैं, जबकि टीएसपी में तो ओबीसी कैटेगरी के रोल नंबर होते ही नहीं है, ओबीसी होती नहीं है। तो आप देख सकते हैं ओबीसी लिखा हुआ और ये जो लिस्ट है ये टीएसपी कैटेगरी की है। आप देख सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ अगर किसी को भी डाउट है तो। यानी कि कुछ स्टूडेंट के रोल नंबर है वो दोनों जगह है, इस वजह से ये देखो अनुसूचित क्षेत्र यानी कि टीएसपी में, तो दोनों जगह रोल नंबर होने की वजह से यहाँ लिस्ट में आपको स्टूडेंट की संख्या है वो ज़्यादा देखने को मिल रही है। आगे स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कुछ स्टूडेंट के 1-2 के रोल नंबर लिखा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं रोल नंबर 919429 को कोर्ट में विचाराधीन रीट क्रमांक 12991 2024 एवं रोल नंबर 167979 को कोर्ट में विचाराधीन रीट क्रमांक 13391 2024 को टंकन गति परीक्षा में माननीय उच्च न्यायालय के आदेश द्वारा परीक्षा में बिठाया गया है। इन अभ्यर्थियों की वरीयता पूर्णतः अस्थायी है। इनका अंतिम परिणाम माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय के अधीन ही रहेगा। किन स्टूडेंट के? ये 2 स्टूडेंट जो कि रोल नंबर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं, इनका जो अंतिम परिणाम है वो माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय के अधीन ही रहेगा। आगे लिखा हुआ है उक्त अभ्यर्थियों में से यथेष्ट संख्या में अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन हेतु अलग से सूचित किया जाएगा, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अलग से सूचित किया जाएगा। और जब वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जानकारी अलग से मिलेगी तो कट ऑफ भी आपको वहीं पर देखने को मिलेगी, इस वजह से यहाँ पर आपको कट ऑफ देखने को नहीं मिली है। अब वो अलग से जानकारी जब भी प्राप्त होगी सबसे पहले आपको इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगी, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन भी ऑन रखिए ताकि सूचना सहायक भर्ती परीक्षा से जुड़ी मैं कोई भी अपडेट लेके आऊँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अब जो डीवी का काम है वो विभाग द्वारा किया जाएगा। अब विभाग ये ऑनलाइन करवाएगा या ऑफलाइन कराएगा, जब भी कराएगा आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। और विभाग, जैसे कि आपने देखा होगा राज्य सरकार ने नया फैसला लिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि विभाग डीवी अब हर भर्ती परीक्षा में जो डीवी का काम है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले जो बोर्ड करता था अब विभाग करेगा, और विभाग को 45 दिन के अंदर अंदर डीवी का काम कंप्लीट करना होगा। और अगर स्टूडेंट की संख्या ज़्यादा है तो 15 दिन और ऐड कर सकते हैं, यानी कि 2 महीनों का समय दे रखा है। अब जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें भी संख्या ज़्यादा है स्टूडेंट की, लगभग 7000 स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। रिक्त पदों के 2 गुना स्टूडेंट को शामिल किया जाता है, तो लगभग 7000 स्टूडेंट होंगे जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना होगा। तो स्टूडेंट की संख्या ज़्यादा है तो विभाग इसका चरण वाइज करेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो लगभग 2 महीने तो लगने ही है। जिस भर्ती में ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं उसमें समय ज़्यादा लगता है। जैसे कि आप देख सकते हैं जूनियर अकाउंटेंट भर्ती परीक्षा में भी लगभग 10,500 के करीब स्टूडेंट है और उसमें भी अभी समय लग रहा है। 1 अक्टूबर तक तो आपके लगभग 3000 स्टूडेंट का डीवी होगा। बाकी के जो बचे 6000 के करीब 6500 के करीब स्टूडेंट उनका भी डीवी आगे होना है, लेकिन उनका डीवी 11 सितंबर से शुरू हो चुका था, लेकिन आप देख सकते हैं 1 अक्टूबर तक भी उनके आधे स्टूडेंट का डीवी नहीं हो पाया, यानी कि 2 महीने तो आराम से लगेंगे। ठीक इसी तरह सूचना सहायक भर्ती परीक्षा में भी 7000 के करीब स्टूडेंट है तो इसमें भी 2 महीने तो लगने ही हैं। जो छोटी भर्तियाँ होती है 600-1100 पद जिनमें रहते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, जैसे कि संगणक भर्ती परीक्षा का देख सकते हो अभी स्टार्ट होगा और आपके 30 तारीख तक कंप्लीट भी हो जाएगा।
एग्रीकल्चर सुपरवाइजर में भी 600 स्टूडेंट है तो उसका भी कंप्लीट हो जाएगा जल्दी, और उसके बाद फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। ऐसे ही सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का जैसे ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम कंप्लीट होगा उसके बाद डीवी की अलग से लिस्ट है वो विभाग बोर्ड को सौंप देगा। उसके बाद बोर्ड है वो फाइनल रिजल्ट जारी करेंगे, फाइनल कट ऑफ जारी करेंगे, और ये सूचना जैसे जैसे आती रहेगी आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी। इसलिए सूचना सहायक भर्ती परीक्षा से जुड़ी कोई भी अपडेट जाननी है तो आप हमारे चैनल से जरूर जुड़े रहिए। चैनल सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन भी ऑन रखिए।